एरोप्लेन ज्यादातर 35,000 फीट की ऊंचाई पर ही क्यों उड़ते हैं? क्या इससे नीचे उड़ने में कोई खतरा है? चलिए जानते हैं। फ्लाइट को इतनी ऊंचाई पर उड़ाने के कई कारण होते हैं। उनमें से एक है कि इतनी ऊंचाई पर स्ट्रेटोस्फीयर लेयर स्टार्ट हो जाती है, जहां वाटर मॉलिक्यूल्स ना के बराबर होते हैं, जिससे एरोप्लेन पूरी क्षमता के साथ उड़ते हैं और किसी तरह की रुकावट ना होने के कारण प्लेन की माइलेज भी बढ़ जाती है। दूसरा कारण ये है कि अगर एरोप्लेन इससे कम हाइट पर उड़ेंगे तो बादलों में मौजूद पानी प्लेन में टर्बुलेंस का कारण बन सकता है, जिससे प्लेन की स्पीड कम हो सकती है और दुर्घटना भी हो सकती है। और आखिरी कारण ये है कि इतने ऊंचे ना तो कोई पृथ्वी पर पहाड़ मौजूद हैं और ना ही कोई पक्षी उड़ता है, जिससे एरोप्लेन बिना किसी दिक्कत के बिंदास उड़ते हैं।